हाय माय नेम इज़ काजल एंड आई वेलकम यू ऑल टू कैस्ट्रोलॉजी। आज मैं स्पेशली इस बात पे वीडियो बना रही हूँ कि कल बहुत इम्पॉर्टेंट डे है, आषाढ़ पूर्णिमा है, जिसे हम गुरु पूर्णिमा के नाम से भी जानते हैं। गुरु पूर्णिमा के दिन कुछ इस तरीके का संयोग बन रहा है इस बारी कि 5 planets out of 9 planets आर सिटिंग इन देयर ओन हाउसेस। फॉर एग्जाम्पल, एरीज लॉर्ड इज मार्स, तो मार्स इज सिटिंग इन एरीज, वीनस इज सिटिंग इन टॉरस, मर्क्यूरी इज सिटिंग इन जेमिनाई, सैटर्न इज सिटिंग इन कैप्रिकॉर्न एंड जुपिटर इज सिटिंग इन पाइसेस। सो व्हेन आई से सिटिंग, इट मींस इट इज ट्रांजिटिंग राइट नाउ। सो 5 planets out of 9 planets आर इन देयर ओन ज़ोडियक साइन राइट नाउ इन द ट्रांजिट। सो एंड व्हेन वी टॉक अबाउट आषाढ़ पूर्णिमा, व्हेन वी टॉक अबाउट गुरु पूर्णिमा, व्हाट इज द इम्पॉर्टेंस ऑफ दिस डे? सो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज कि आज के दिन वेद व्यास जी का जन्म हुआ था। वेद व्यास जी, हु इज वेद व्यास जी? वेद व्यास जी इज द राइटर ऑफ महाभारत, ही इज द क्रिएटर ऑफ महाभारत, ही इज द पर्सन हु हैज एक्चुअली कैटेगराइज्ड आर वेदास। जो हम बोलते हैं कि हमारे पुराण हैं, हमारे वेद पुराण हैं, ऑल दोज हैव बीन कैटेगराइज्ड बाय हिम। सो ही इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन, ही इज़ द गुरु ऑफ ऑल। ओके, सो इस दिन को मनाया जाता है, वेद व्यास जी के जन्मदिन को मनाया जाता है गुरु पूर्णिमा के नाम से। और दिस फेस्टिवल इज सेलिब्रेटेड बाय ऑल रिलीजन, लाइक हिंदू सेलिब्रेट्स इट, जैनीज सेलिब्रेटेड एंड इवन बुद्धिस्ट सेलिब्रेटेड। वाई सो? बिकॉज इट इज लाइक बुद्धा, हु इज गौतम बुद्धा, ही हैज एक्चुअली गेव हिज फर्स्ट लेसन टू 5 of his disciples। सो दैट इज वाई ही डिलीवर्ड हिज फर्स्ट समन टू हिज फर्स्ट 5 disciples। सो दैट इज वाई इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट डे फॉर द बुद्धिस्ट ऑल्सो। So when we pray on this auspicious day, when we observe fast on this auspicious day, when we chant mantras on this auspicious day, the blessings of Ved Vyasji, the blessings of the universe, the blessings of all those planets, they will dispel the darkness of ignorance in our life. And for us, it will pave a way for knowledge. And knowledge is very important for whatever we do. If you want to even walk on a road, knowledge is very important because it will tell you why you are going somewhere, wherever you are going, how you will go, what path you have to take. You know, even if you are cooking some food, knowledge is very important. You should have the knowledge of taste, you should have the knowledge of all the vegetables. And whatever you are cooking, so knowledge is something that without knowledge we can't do anything. So it will dispel all the ignorance and it will pave a path for us for the knowledge, right? So all in all, it marks as a relationship. This day marks as a relationship between the teacher and a student. Apart from imparting education and teaching, co-curricular activities or the vocational activities, whatever the teacher teaches, it's anything which familiarize the students with values and with life skills that helps them deal with the outside world and how to deal with the tough situations. So this day is very, very important in the, you know, in our Hindu dharma, in the Jain dharma, in the Buddhists dharma also. So this marks as a very important day. Now, how can we celebrate it? How can we take the maximum advantage of this auspicious day? So first, let me tell you on what timings, what are the auspicious timings when this tithi will start and how long it will stay, how long it will last. So it will start on 13th July 2022 as early as 4 a.m. Okay, and it will last until 12:16 a.m. of 14th July. So almost for
I should say 20 hours this tithi will remain. We have a good 20 hours of auspicious time with us to worship. We have auspicious time of to chant mantras. Yeah. And many people observe fast also on this day. So how can we celebrate this? Now if we come to this point, first thing is you can offer prayers. आप कुछ नहीं कर सकते हैं, आपके पास टाइम नहीं है, आप नहीं करना चाहते या आपको लगता है कि ये सब पता नहीं क्या चीज़ें हैं. सो इतना थोड़ा सा थोड़ा अगर मैं आपसे मांगूँ तो आप ये करिए कि आज के दिन नहा धो के अपने पूजा स्थान पे आके एक देसी घी का दिया आप ज़रूर जला दीजिए. हाथ जोड़ के भगवान से ये प्रार्थना कर लीजिए कि जो भी मेरे जीवन में हो, चाहे जैसा भी कठिन टाइम आ जाए, मुझे सिर्फ इग्नोरेंस से बचाइएगा, मुझे अज्ञानता से बचाइएगा और मुझे ले जाइए आप ज्योति के मार्ग पे, जैसे हम बोलते हैं लाइट लाइट ऑफ नॉलेज के पाथ पे आप मुझे ले जाइए, यू नो, एनलाइटन माय लाइफ. इतना सा प्रेयर कर लीजिए, इट विल बी एनफ. दूसरा चीज़ हम क्या कर सकते हैं कि वी कैन ऑब्जर्व फास्ट ऑन दिस डे. तो फास्ट ऑब्जर्व करने के लिए वही सिंपल चीज़ है, नहा धो के आप आ जाइए पूजा स्थान पे, वहाँ पे देसी घी का दिया जलाइए, भगवान से पूजा कीजिए. कई लोग आज के दिन सत्यनारायण जी की कथा भी करते हैं, बिकॉज सत्यनारायण जी की कथा हर पूर्णिमा पे और संक्रांति पे की जाती है. सो दिस इज ऑल्सो अ वेरी गुड वे ऑफ सेलिब्रेटिंग आषाढ़ पूर्णिमा, गुरु पूर्णिमा. सो यू कैन ऑब्जर्व फास्ट और पूरा दिन आप विदाउट सॉल्ट रहिए, विदाउट ऑल दिस ग्रेन रहिए, जो हम कहते हैं अन्न नहीं खाना. आप फ्रूट्स ले सकते हैं, आप आलू का कुछ बना के खा सकते हैं, आप साबूदाना खा सकते हैं, कुट्टू खा सकते हैं, यू नो, दही खा सकते हैं, दूध पी सकते हैं. तो आप ये सब करिए एंड इन द नाइट एक पूरी प्लेट आप लगाइए खाने की, जिसमें नॉर्मल सात्विक खाना होगा, चपाती होगी, सब्जी होगी, दही होगी, मीठा आप प्रसाद ज़रूर बनाएंगे भगवान जी को कुछ भी लगाने के लिए, जैसे सत्यनारायण जी के लिए एक आटे का, आटे को घी में भून के चीनी मिला के तैयार करके बनाते हैं पंजीरी, वो लगा सकते हैं भोग. और आप अगर चाहते हैं खीर बनाना, खीर बना सकते हैं, कोई बाज़ार से मिठाई लाना चाहते हैं वो बना सकते हैं, तो वो प्रसाद होगा. और उससे पहले आपको करना क्या है कि भगवान को अर्घ देना है. भगवान को मतलब पूर्णमासी है, फुल मून है, तो मून को आप अर्घ देने के बाद ही अपना फास्ट खोलेंगे. तो उसके लिए आपको क्या करना है, अगर चांदी का लोटा है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो आप कोई भी सिंपल लोटे में थोड़ा सा कच्चा दूध डालिए, उसके अंदर पानी मिलाइए, लाइक 30% ऑफ वाटर, 30% ऑफ मिल्क, 70% ऑफ वाटर, मिक्स इट इन दैट वेसल. लोटा चांदी का तो बहुत अच्छा है, जाके चांद के सामने खड़े हुई है उनको अर्घ दीजिए आफ्टर द मून राइज, और उसके बाद आके अपना आप खाना खाइए. सो दिस इज़ हाउ यू विल ऑब्जर्व फास्ट ऑन आषाढ़ पूर्णिमा. ओके, द थर्ड थिंग इज दैट हम कर सकते हैं, हम मंत्रास चैंट कर सकते हैं, हम गुरु से रिलेटेड मंत्रास चैंट कर सकते हैं. ये उनके लिए भी इफेक्टिव है. गुरु इज लाइक, इफ वी टॉक अबाउट प्लैनेट्स, सो द गुरु ऑफ प्लैनेट्स इज जुपिटर, जिसे हम गुरु ग्रह भी बोला जाता है. सो इफ दैट जुपिटर इज नॉट पोजिटेड वेरी पॉजिटिवली इन योर हॉरोस्कोप, इट विल हेल्प यू टू, यू नो, एटलीस्ट न्यूट्रलाइज इट्स बैड इफेक्ट्स. यू कैनॉट, यू नो, ऑल टुगेदर चेंज द इफेक्ट्स ऑफ एनी प्लैनेट. सो वॉट वी कैन डू इज वी कैन न्यूट्रलाइज इट्स बैड इफेक्ट्स. सो एटलीस्ट अगर अच्छे चीज़ नहीं कर रहा है मेरे लिए तो बुरी भी नहीं करेगा, इट विल न्यूट्रलाइज. सो गुरु ग्रह के लिए हम लोग भी ये मंत्रास चैंट कर सकते हैं. एंड द सिंपलेस्ट ऑफ द मंत्रा इज ओम गुरुभ्यम नमः. ओम गुरुभ्यम नमः आप ये बोलिए. ओम गुरुवे नमः भी बोला जा सकता है. जो भी मंत्र आपको लगता है इजी टू चैंट, आप वो वाला मंत्र चैंट कर सकते हैं. अगर आप ये सब कोई भी मंत्र नहीं चैंट कर सकते, ट्राई ओम नमः शिवाय. अगर आप ये भी नहीं कर सकते तो ट्राई ओम नमो भगवते वासुदेवाय. दीज आर वेरी सिंपल मंत्रास विच वी एक्चुअली, यू नो, हियर ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, लाइक वेन वी वर चाइल्ड, आर पेरेंट्स यूज टू चैंट दीज मंत्रास, आर ग्रैंड पेरेंट्स यूज टू चैंट दीज मंत्रास. सो वी आर वेरी फेमिलियर विद दीज मंत्रास, वी कैन ईजिली चैंट दीज मंत्रास. सो यू हैव टू चैंट दीज मंत्रास इन ऑर्डर टू, यू नो, गेट द पीस इन योर लाइफ, टू न्यूट्रलाइज द इफेक्ट्स ऑफ जुपिटर प्लैनेट इन योर लाइफ. ओके, एंड द फोर्थ थिंग इज परफॉर्मिंग स्पेशल रिचुअल्स. अब स्पेशल रिचुअल्स इज लाइक डोनेटिंग
something. Special ritual is going to visit a temple. Special ritual is, you know, giving some gift to your guru, to your teacher, whosoever it is. It can be a person who has taught you some vocation. It can be a person who has taught you, you know, your academics. It can be a person who has taught you some professional knowledge. It can be someone who has taught you how you overcome the situations, tough situations in your life. Like a life coach can be your guru. So person who is expert of his or her field has given you some kind of an advice and it has actually helped you is your guru. Okay, so you have to give respect, you have to thank you that person on this particular day. This is all about what is the importance of Ashadh Purnima, what is the importance of Guru Purnima in our lives. I hope this video was helpful for you, and if you want to know what things we can donate on that day as a special, you know, performing some special rituals, it is down in the comments, in the description. Yeah, please open the description box and read about it, and I'll see you in my next one. Thank you for watching Castrology. Avoid superstition, be logical. Bye.